मैं श्री मनोहर साहब को आमंत्रित कर रहा हूँ। तालियां आपकी बहुत जोरदार होनी चाहिए। भारत माता की वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे मातरम। तानाशाह सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। शिक्षा विरोधी हरियाणा सरकार मुर्दाबाद, मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। सीएम सर, आपके पास 3 बार आ चुके हैं, लेकिन पुलिस हर बार हिरासत में ले लेती है। आप शिक्षा के बड़े बड़े वादे करते हो, लेकिन कभी विद्यार्थियों की बात नहीं सुनते हो।